guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, like and comment. Today I tell you some important information about woodpecker. तो गाइस आपको तो पता होगा woodpecker कितनी अच्छी गन है। woodpecker की बस 5 गोली मारते ही एक बंदा नॉक हो जाता है। गाइस बहुत अच्छी गन है। चलिए मैं आपको इन्फॉर्मेशन बताती हूँ। द गन इज प्लेस इन द रिफिल्स कैटेगरी। द डिस्क्रिप्शन ऑफ द वेपन ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट of Free Fire is the M21 woodpecker use air ammo, has high armor piercing abilities and is known to be a precise and deadly. Here are the in-game stats of the game. तो गाइस अब आपको मैं वुडपैकर की रियल पिक दिखाती हूँ। गाइस तो देखिए रियल वुडपैकर। गाइस देखिए ये है रियल वुडपैकर। होप यू एंजॉय। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।